सॉल्यूशन। तो पहला प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। सुधा कुलकर्णी ने अपनी पढ़ाई किस क्षेत्र में की थी तो कंप्यूटर विज्ञान किस कंपनी के विज्ञापन में लिखा था कि महिला उम्मीदवार आवेदन न करे तो टेलको त्रीजु विज्ञापन से किस प्रकार का भेदभाव स्पष्ट होता था महिला पुरुष का तो सुधा कुलकर्णी को साक्षात्कार के लिए कहा बुलाया गया पुना पांचव लेखिका सुधा मूर्ति को 2002 में वुमन ऑफ द ईयर का पुरस्कार किसने दिया एफ एम रेडियो ने बीजो प्रश्न निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए पहलू टेलको कंपनी का विज्ञापन किस पद के लिए था तो टेलको कंपनी का विज्ञापन इंजीनियर के पद के लिए था विदेश जाकर सुधा किस क्षेत्र में पढ़ाई करना चाहती थी विदेश जाकर सुधा कंप्यूटर विज्ञान के क्षेत्र में पढ़ाई करना चाहती थी विज्ञापन की अंतिम पंक्ति पढ़कर सुधा के मन में क्या विचार आए तो विज्ञापन की अंतिम पंक्ति पढ़कर सुधा के मन में विचार आया कि यह तो स्त्री पुरुष के बीच असमानता की बात है इस भेदभाव को सहना उसके बस की बात नहीं है वह उसका डटकर विरोध करेगी तो छे वृद्ध सज्जन ने स्नेह मई वाणी में साक्षात्कार के समय सुधा से क्या कहा तो वृद्ध सज्जन ने वाणी में साक्षात्कार के समय सुधा से कहा कि यहाँ फैक्ट्री में मुख्य कार्य स्थल पर किसी महिला की नियुक्ति नहीं की जाती अतः आपको अनुसंधान शालाओं में जाकर कार्य करना चाहिए पांचवा सुधा कुलकर्णी ने किससे शादी की सुधा कुलकर्णी ने न्याय मूर्ति से शादी की છઠુ ઇન્ફોસિસ ફાઉન્ડેશનને કર્ણાટક કે સરકારી સ્કૂલો કે ક્યાં ક્યાં તો ઇન્ફોસિસ ફાઉન્ડેશનને કર્ણાટક રાજ્ય કે સરકારી એક એક કમ્પ્યુટર યોજના ઓર કાર્યરૂપ તો ઘણા બધા વિદ્યાર્થી મિત્રોની કમેન્ટ હોય છે કે સર ધોરણ દસ ગણિત અને વિજ્ઞાન અમને સમજાતું નથી સર વિજ્ઞાન વાંચવામાં કંટાળો આવે છે બરાબર તો વિજ્ઞાન અને એસએસ નું વાંચવા માટેનું મટીયલ બીજા બધા વિષયના સ્વાધ્યાયના વિડીયો બરાબર તો આ બધું જ વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને ડિજિટલ વેદ નામની એપ્લિકેશન જે ગુગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો તો ત્યાંથી તમને એ પ્રાપ્ત થવાની છે બરાબર જેમાં અસાઈમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરો એકમ કસોટી અભ્યાસ પાઠ્યપુસ્તકના વિડીયો તો ગુગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર ગેમ ડાઉનલોડ કરો ત્યાંથી ડાઉનલોડ કરી ઓપન કરશો પેજ ખુલેમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી આવેલ પેડ કોર્સમાં દસમા ધોરણમાં જઈને તમારા દસમા માહિતી લઈ લેજો એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો 3 થી 12 માં 3 થી 12 ધોરણના વિડિયો એમાં તમારું ધોરણ સિલેક્શન કરી વિષય વાઇઝ પાઠ વાઇઝ વિડિયો જોઈ શકશો સુધા મૂર્તિ મહિલાઓ કી સફળતા પર ક્યા ક ઉઠી સુધા મૂર્તિ મહિલાઓ કી સફળતા પર ક ઉઠી કે ઉનકા માર્ગ કઠિન અવશ્ય હૈ કિંતુ ઉસ પર ઉને ચલના જરૂરી હૈ પ્રશ્ન 3 નિમ્નલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર 2-3 વાક્યો મે ઉત્તર લખી पहलू टेलको के विज्ञापन में चौंकाने वाली क्या बात थी तो विज्ञापन प्रसिद्ध ऑटोमोबाइल कंपनी टेलको यानी कि टाटा को योग्य और परिश्रमी इंजीनियरों की आवश्यकता के बारे में था उसमें अंतिम पंक्ति में छोटे छोटे अक्षरों में लिखा था महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे टेलको के विज्ञापन में यह चौंकाने वाली बात थी बीजू सुधा ने स्त्री पुरुष के भेदभाव के लिए क्या निश्चय किया तो सुधा ने विज्ञापन में छोटे छोटे अक्षरों में महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे वाक्य पढ़ा तो यह बात उन्हें पची नहीं उन्होंने निच्चे किया कि वे टेलको कंपनी के सर्वोच्च अधिकारी को सूचित करेंगी कि उनकी कंपनी महिलाओं को इस प्रकार का अन्याय कर रही है तो जो सुधा और नारायण मूर्ति ने इंफोसिस फाउंडेशन द्वारा क्या क्या कार्य किए तो सुधा और नारायण मूर्ति ने इंफोसिस फाउंडेशन द्वारा सामाजिक विकास समाज सुधार तथा राहत कार्य के अनेक कार्य किए उन्होंने सरकारी स्कूलों में एक एक कंप्यूटर और लाइब्रेरी योजना को कार्य रूप दिया अनेक अस्पतालों को चिकित्सा उपकरण उपलब्ध कराए अनेक शहरों में चिकित्सा सहायता और राहत कार्य करवाए अनेक गाँव में कंप्यूटर वितरित किए स्कूली इमारतें बनवाए तथा विद्यार्थियों को छात्रवृत्तियां दी कर्नाटक सरकार तथा अन्य संस्थाओं द्वारा सुधा को तीन पुरस्कारों से सम्मानित किया गया तो सुधा मूर्ति को अनेक कार्यों के लिए अनेक पुरस्कार दिए गए कर्नाटक सरकार तथा तो अन्य संस्थाओं द्वारा सुधा को कर्नाटक राज्योत्सव पुरस्कार पुरस्कार मिलेनियम महिला शिरोमणि पुरस्कार वुमन ऑफ द ईयर एफएम रेडियो द्वारा तथा राजलक्ष्मी आदि पुरस्कार दिए गए चौथु निम्नलिखित प्रश्नों के चार पांच वाक्यों में उत्तर लिखिए पहलू साक्षात्कार में सुधा ने अपनी दृढ़ता का परिचय कैसे कराया तो साक्षात्कार में काफी तकनीकी प्रश्न पूछे गए थे और सुधा मूर्ति ने उनके सही सही उत्तर दिए थे पर एक बुजुर्ग सज्जन ने कहा कि यहाँ फैक्ट्री में मुख्य कार्यस्थल पर महिलाओं की नियुक्ति नहीं होती उनका उत्तर सुनकर सुधा ने दृढ़ता पूर्वक कहा कि आपको कहीं न कहीं से तो शुरुआत करनी होगी वरना आपकी फैक्ट्री में कभी भी कोई महिला काम नहीं कर पाएगी और सुधा को उस कंपनी में इंजीनियर के पद पर नियुक्त कर दिया गया सुधा के स्थान पर आप होते तो क्या करते तो आज की नारी प्राचीन काल की नारी नहीं रह गई है प्राचीन काल में महिलाओं के लिए विभिन्न कारणों से शिक्षा और विकास के अवसर उपलब्ध नहीं थे वह पुरुष प्रधान समय था तब महिलाओं के लिए बहुत कम क्षेत्र उपलब्ध थे इसलिए लोगों की धारणा बन गई थी कि महिलाएं कुछ निश्चित कार्य ही कर सकती है લેકિન આજ મહિલાઓ કે લીધે બરોબર મિત્રો આ જવાબ મોટો થઈ જાય તમે વિડીયો પોસ્ટ કરીને વાંચી શકશો બાકી આ સવાલ છે સુધા મૂર્તિ મહિલાઓ કે લીધે કેસ પ્રકાર પ્રેરણા મૂર્તિ હે બરાબર તો એનો પણ જવાબ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીંયા લખી શકો ઉક પુરસ્કારો સન્માનિત કયા ગયા હૈ પ્રકાર સુધા મૂર્તિ મહિલાઓ કે લીધે પ્રેરણા મૂર્તિ બની ગઈ હૈ पांचवो निम्नलिखित शब्दों के पर्याय वाची शब्द लिखे परिसर आंगन शुरुआत आरंभ मेहनत परिश्रम सुखा अकाल अनुसंधान खोज पुरस्कार इनाम शब्दों के विलोम शब्द लिखे विरोधी आवश्यक अनावश्यक सौभाग्य दुर्भाग्य उपस्थिति अनुपस्थिति सज्जन दुर्जन अपना पराया उच्च निम्न अधिकतम न्यूनतम निम्नलिखित शब्दों की भाववाचक संज्ञा बनवाई अधिक अधिकता सफल सफलता आवश्यक आवश्यकता असमान असमानता पुरुष पौरुष स्त्री स्त्रीत्व। निम्नलिखित मुहावरे को अर्थ देकर वाक्य में प्रयोग कीजिए पहलु फुला न समाना अत्यंत प्रसन्न होना परीक्षा में अच्छे अंक पाने पर परीक्षार्थी फुला न समाया बात न पचना बात गले न उतरना स्वास्थ्य ठीक रखने के लिए लंबे समय तक उपवास रखने की बात मरीज को न पचे બરાબર તો આ રીતે વિદ્યાર્થી મિત્રો સરસ મજાનું સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન પૂર્ણ થાય છે જેની એપ્લિકેશનમાં પીડીએફ મેળવી લેજો તમારા મિત્રો દોસ્તોને ખાસ જાણ કરજો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરજો તો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત